सो गाइज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइज आज का जो वीडियो है एसएससी सीएचएसएल के जो टायर 2 के रिजल्ट आ चुका है। सो गाइज यहाँ पर देख सकते हो इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कॉम्बाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2019 डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट टू अपियर इन द डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए शॉर्ट लिस्टिंग किया गया है। सो क्या यहाँ पे देख सकते हो, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हैड डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टायर 2 कॉम्बाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2019 13/9/2021 वेर इन द टोटल वैकेंसी था 28,508 कैंडिडेट वेर शॉर्ट लिस्टेड वाई फॉर अप्लाइंग फॉर अपियरिंग इन द टाइपिंग टेस्ट। सो गाइस नो वैकेंसीज वेर अवेलेबल फॉर द पोस्ट ऑफ डीईओ। डीईओ के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। सो गाइज बेस्ड ऑन द काट ऑफ फिक्स टू कमीशन इन द स्किल टेस्ट, सो टोटल 13,088 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया है। कैंडिडेट हैव बीन क्वालिफाइड टू अपेयर द डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन को। सो गाइज टोटल कैंडिडेट था 28,508 और शॉर्ट लिस्टेड हुआ है 13,088। सो गाइज यहाँ पर देख सकते हो काट ऑफ भी है। ईडब्ल्यूएस के लिए 10 एंड कैंडिडेट अवेलेबल 2,454। एससी के लिए 10%, 2,147। एसटी के लिए अवेलेबल कैंडिडेट 873। ईएसएम 10% 768। फॉर एच 10 काट ऑफ परसेंटेज 10 136। ओबीसी 3,961। VH 10% cutoff and 130. So other PWD 10% 53. UR 7 and 2385. So total 13,088. So guys next है details of error percentage of the candidate in the typing test will be upload. So टाइपिंग टेस्ट में जिसकी गलती हुआ है so यहाँ पर देख सकते हो उसका वेबसाइट ऑन 9/3/2020 कैंडिडेट में भी लॉगिन यूजिंग देयर रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड। सो यहाँ पे उसका गलती हुआ है तो मिल जाएगा। दिस फैसिलिटी विल बी अवेलेबल इन 9/3/2022 31/3/2022। सो गाइज थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल।